दोस्तों ये लड़का यहाँ से जा रहा था, तभी ये देखता है कि पास के पत्थर पर एक चिड़िया बैठी हुई है। जिसके बाद इस लड़के के दिमाग में एक खतरनाक आइडिया आता है और ये चिड़िया को पकड़ने के लिए पास में रखे घास को अपने पूरे शरीर पर अच्छे से लगा लेता है और एकदम झाड़ी जैसे दिखने लगता है। फिर ये लड़का चिड़िया को पकड़ने के लिए धीरे धीरे उसके पास जाने लगता है। आगे ये लड़का चिड़िया को पकड़ पाएगा या नहीं जानने से पहले आप भी अपनी माँ से बहुत ज्यादा प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड कमेंट में आई लव माई मॉम जरूर लिखो। फिर ये लड़का चुपके से चिड़िया के करीब चला जाता है और चिड़िया को आराम से पकड़ लेता है और बहुत ज्यादा खुश हो जाता है।